भाई फोन में बात चल रही है, कल एग्जाम है, फोन में बात चल रही है। खुशी कल एग्जाम है, फोन में बात चल रही है। इस बुक के बहाने कहीं और जा रहा है। लगेगा ना एंट्री मारेगा तो। मैं भी बैठा मस्ती में, खड़ी है बिहाइंड तो फिर। अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए।